amid speculations over a possible alliance between the Shiromani Akali Dal and the BJP in the Punjab following a meeting between SAD's leader Sukhbir Singh Badal and Prime Minister Narendra Modi. Haryana Chief Minister Nayaab Singh Saini has ruled out any such discussions. Saini said that anyone could meet the Prime Minister and clarified that there had been no talks regarding an alliance between the two parties. He asserted that the BJP's alliance with the people of Punjab and expressed confidence that the party would form the government in the state. नहीं, ऐसी कोई गल नहीं है। प्रधानमंत्री जी देश के 140 करोड़ लोगों की आवाज़ ने। अगर कोई उन्होंने मिलना चाहता है तो उन्होंने दरवाजे खुले ने, कोई मिल सकता है, मिलते हैं। राजनीतिक दल अलग अलग अपनी समस्याओं को लेकर के, अपनी गल को लेकर के प्रधानमंत्री जी मिलते हैं। मिलन तो किसी तो कोई आपत्ति थोड़ी है। इन्होंने तो इन्ना बड़ा पंजाब दे विच वो खड़ा करता, कहा जी उत्थे फोन हो गया जी, उत्थे टाइम मिल गया जी, यही गल्लां कर रहे हैं। बई तुसी उन गल्लां ते नहीं ध्यान दे रहे। मैं तो हैरान सी। मैं कल भी मेरा समाणा दे विच एक कार्यक्रम सी, उहदे विच भी मैंने बोलिया कि मैं पहले ही बजट दे विच महिलावां नूं 2100 रुपए देण दा काम शुरू करता, पहले ही बजट दे विच, पहले साल दे विच। तुसी अज वेख रहे हो कि मैंने जिहड़ी संख्या अज बोली है, लगभग 2000 करोड़ रुपया महिलावां दे वध, 2000 करोड़ ते भी वध पैसा महिलावां दे खाते दे विच जमा हो गया। ये मैंने गल कही सी। मान साहब मैं देख रहा मंच ते खड़ा होके, क्योंकि 4 महीने चुनाव ते रह गए, की गल कह रहा भैन 10 कहा 1 महीने की गल आ, 2 महीने की गल आ या 3 महीने की गल आ। तुसी भी वेख्या होगा भाई 4 महीने तो चुनाव दे रह गए, तू पूछ रहा कि भैन 10 कहा 1 महीने की गल आ, 2 महीने की गल आ या 3 महीने की गल आ। भाई ये तो डालना तो पहले साल दे विच डालना था ना। उन्हों का जिहड़ा नुकसान हो गया, जिहड़ा इन्होंने कह के वोट ले लिता, वोट लेकर के जिहड़ा उन्हों का नुकसान कर दिता, उसकी भरपाई कौन करो? उसकी भरपाई तो कोई कर नहीं सकता। ये तो वोटां देण दी इन्हां दी गल है। झूठ बोलते हैं, झूठ बोल करके कहते कि असी ईमानदार हाँ, कट्टर ईमानदार। ये किहड़े ईमानदार हैं मैनूं पता नहीं लग्या जी। यह तो कांग्रेस ते भी वड्डे आगे निकले, 4 कदम उन्हां ते भी वड्डे ईमानदार निकले ने कांग्रेस ते भी। नहीं जी, नहीं। भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन पंजाब की जनता के नाल है और मैं बड़े विश्वास के साथ ये गल कह रहा है, क्योंकि मैं लोगों को मिलदा। पंजाब दे विच भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, क्योंकि कांग्रेस ने भी पंजाब दे लोगों का शोषण किया है। आम आदमी ने बड़िया बड़िया गल्लां कीतियां, कहंदे कि असीं ईमानदार हाँ, साडी पार्टी ईमानदार है, कट्टर ईमानदार। ये गल आम आदमी द्वारा की गई सी, परंतु उन्होंने भी वड्डा शोषण, कांग्रेस से भी वड्डा शोषण पंजाब के लोगों का किया। पंजाब के लोग अज ये समझ चुके हैं कि डबल इंजन सरकार ही पंजाब नूं मजबूत कर सकती है, पंजाब का भला कर सकती है, पंजाब नूं आगे बढ़ा सकती है, और कोई नहीं कर सकता। लोगों ने मन बना लिया कि असीं नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व दे विच पंजाब में सरकार